यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करते हो तो आपका वीडियो क्वालिटी अच्छा नहीं आता, इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपने यूट्यूब पे जाना पड़ेगा। यूट्यूब पे जाने के बाद अपना प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद नीचे वाला अपने प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद नीचे सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। सेटिंग पे जाके डाटा सेविंग पे जाके अगर वो ऑन रहता है तो आपको ऑफ करना होगा। इसके बाद बैक करना है। बैक करने के बाद वीडियो क्वालिटी परफॉर्मेंस है, इधर जाके अगर ऑटो रिकमेंडेंट करना पड़ेगा। ऑटो रिकमेंड कर दोगे तो आपका काम हो जाएगा।